दोंग की जंदगी से बहतर है धंग की जंदगी जब किसी का गुण दिखाई दे तो मन को कैमरा बना लो और जब किसी का अवगुण दिखाई दे तो मन को आईना बना लो किसी के घर जाओ तो अपनी आखो को इतना काबू में रखो कि उसके सतकार के अलावा उसकी कमिया न दिखें और जब किसी के घर से निकलो तो अपनी जुबान पर काबू रखो ताकि उसके घर की इज़त और राज दोनु सलामत रहें दिल में बुराई रखने से बहतर है कि नाराज़गी जाहिर कर दो मैं सब जानता हूँ यही सोच इनसान को कुएं का मेंडग बना देती है खुद का मान अगर चाहो तो औरों का भी मान रखो कहने को अगर जीव मिले है तो सुनने को भी कान रखो इन बातों को गांठ बान लो जो पिता के पैरों को छूता है वो कभी गरिब नहीं होता जो मा के पैरों को छूता है वो कभी बदनसीब नहीं होता जो भाई के पैरों को छूता है वो कभी गमगीन नहीं होता जो बहन के पैरों को छूता है वो कभी चरित्रहीन नहीं होता जो गुरू के पैरों को छूता है उस जैसा कोई खुश नसीब नहीं होता जब लोग आपकी बुराई करते हैं तो बिल्कुल परेशान नहों वास्तव में वो लोग आपको महिच्व देने का कोई और रास्ता जानते ही नहीं कभी भी उनसे मट डरिये जो बहस करते हैं पर उनसे जरूर डरिये जो छल करते हैं ये दो बाते अपने अंदर पैदा कर लो एक तो चुप रहना और दूसरा माफ करना क्योंकि चुप रहने से बहतर कोई जवाब नहीं और माफ कर देने से बहतर कोई सजा नहीं जिवन में कभी भी अपने हुनर पे खमंड मत करना क्योंकि पत्थर जब भी पानी में गिरता है तो अपने ही वजन से डूब जाता है जीवन में तीन लोगों को कभी मत भूलना मुसीबत में साथ देने वालों को मुसीबत में साथ छोड़ने वालों को और मुसीबत में डालने वालों को जहां दूसरों को समझना कठिन हो वहां खुद को समझा लेना ही बेहतर होता है खुश रहने का सीधा एक ही मंत्र है उमीद अपने आप से रखो किसी और से नहीं किसी को दुख मत देना किसी को उजाड कर बसे तो क्या बसे किसी को रुला कर हसे तो क्या हसे दूसरों की जदगियों में जहाकने से कुछ नहीं मिलने वाला यकीन मानिये आपकी जदगी में ऐसा बहुत कुछ है जो इंतजार कर रहा है कि आप अपनी जदगी में जहाके जीवन में अगर कोई आपकी किये गए कारे की तारीफ न करे तो चिंता मत करना क्योंकि आप उसी दुनिया में रहते हैं जहां जलता तो तेल और बाती है पर लोग कहते हैं कि दीपक जल रहा है एतबार जरूर करें लोगों पर क्योंकि एतबार ही इंसानियत के बुनियाद है पर किसी को ये मौका न दे कि वो आपको अंधाही समझने लगे ख्वाहिशे अपनी मर्जी से उठाया गया बोज है अगर अपनी उडान बुलंद रखनी है तो अपना बोज हलका कर दे अपने दुश्मन को हजार मौके दो कि वो आपका दोस्त बचाये पर अपने दोस्त को एक भी मौका म्द दो कि वो आपका दुश्मन बन जाये याद रखना, बीते हुए कल का अफसोस और आने वाली कल की चिंता दो ऐसे चोर हैं, जो हमारे आज की खूबसूरती चुरा ले जाते हैं जादा मिठे और चापलूसों से सावधान रहना, सुना है, तारीफों के पुल के नीचे मतलब की नदी बहती है शर्मिन्द की उठाने से बहतर है, तकलीफ उठा ले जाए अपनों का साथ कभी मत छोड़ो, क्योंकि जिसे अपनी छोड़ देते हैं, वो गेरों के हाथ लग जाता है जिन्दगी में ऐसे इनसान पर कभी जुल्म मत करना, जिसके पास पुकारने के लिए परमात्मा के अलावा कोई न हो केवल अच्छे दिखो नहीं, बल्कि अच्छे बनो भी किसी के पीट के पीछे बस एक ही काम करना सही है, और वो है उसके लिए दुआ करना दूसरों पर हसने के बजाए खुद पर हसा करो, क्योंकि दूसरों पर हसने से अहंकार बढ़ता है, और खुद पर हसने से अहंकार टूटता है हसकर जीना दस्तूर है जिन्दगी का, एक ही किस्सा मशूर है जिन्दगी का, बीते हुए पल कभी लटकर नहीं आते, यही सबसे बड़ा उसूर है जिन्दगी का, रोने का टाइम कहा सिर्फ मुस्कुराओ, चाहिए ये दुनिया कहे पागल आवारा, बस याद रखना, जिन जिन्दगी ना मिलेगी दोबारा